मेरे भाई। बाकी इनके भाई से उम्र भी पूछते हैं, ये मंडी कहाँ की है, यहाँ मंडी महंगी है लगती है, सस्ती मंडी है, जो भी सूरत होगी ना वो वीडियो में आपको खुद पता चल जाएगा। बाकी भाई से उम्र पूछते हैं और रेट इसका कंफर्म करते हैं। भाई क्या उम्र इनकी बता रहे हैं? 2 महीने इनकी उम्र बता रहे हैं। और ये मंडी कहाँ की है? डेरा गाजी कहाँ की है? दिन कौन सा है? बुध का दिन है मेरे भाई। ये डेरा गाजी कहाँ की मंडी? बुध और हफ्ते वाले दिन मंडी एक जगह पे लगती है। क्या डिमांड कर रहे हैं भाई मैं इसका? 28,000 फ्रेंड कितने का देंगे? 22,000 का। और मंडी दूसरों से महंगी सस्ती है? ये सस्ती जा रही है। दूसरों से कितना सस्ती है? 4-5 दूसरी मंडी से भाई कहता 4-2-5,000, ये मंडी सस्ती है। 22,000 इनकी डिमांड कर लेना है तो आपको खुद आना पड़ेगा, कार्गो नहीं। वेलकम बैक। आज मेरे दोस्त मैं ना आपको डेरा गाजी खां की मंडी का आपको विजिट कराने लगा हूँ मेरे भाई। आपको एक अच्छा इंशाल्लाह डेरा गाजी खां की मंडी का आपको विजिट कराने लगा हूँ। आपने सिर्फ वीडियो जो है ना वो मुकम्मल आपने देखनी होगी। इंशाल्लाह आपको ना इस वीडियो की मालूमात आपको देता हूँ, इंशाल्लाह आप खुश हो जाएंगे। रेट क्या हैं डेरा गाजी खां की मंडी के? कौन सी मंडी लगी हुई है? आजकल महंगी जा रही है और सस्ती जा रही है। जो भी रूटीन है ना मेरे भाई आपको डेरा गाजी खां की ना भाई लोगों से पूछ के इंशाल्लाह आपको बताएंगे डेरा गाजी खां की मंडी की आजकल क्या रूटीन जा रही है। जानवर महंगा जा रहा है, सस्ता जा रहा है, जो भी हो डिटेल होगी ना ये खुद भाई लोग के बताएंगे, क्योंकि उनकी चीज़ मैं वीडियो लगा के आपको आगे बताता हूँ मेरे भाई। ये डेरा गाजी खां की मंडी की रूटीन है, आजकल ये रेट जा रही है। अगर मेरे भाई आप आना चाहते हैं मुझसे रब्ता करके इंशाल्लाह आप आएँ। 200 रुपये मैं फी जानवर का इनाम लूँगा, उसमें मेरी फुल जवाबदारी भी होगी। इसमें माशाल्लाह मैं ना सबसे पहले आपको टॉप क्लास की ना आपको जोड़ी, आपको 2 मुंदरे आपको दिखा रहा हूँ। इंशाल्लाह ऐसे मुंदरे मैं आपको पूरी वीडियो में आपको इंशाल्लाह आपको दिखाऊंगा, एक दूसरे से ज़्यादा खूबसूरत और अच्छी क्वालिटी वाले। काफ़ी दोस्त कह रहे थे ना यार यूसुफ भाई आप ना हमें कोई हैवी मुंदरे दिखाएं, हमारा दिल भी खुश हो जाएगा। बाकी लेना देना नसीब के बाद आज जो मुंदरा मैं आपको दिखा रहा हूँ ना माशाल्लाह बहुत VIP मुंदरा आपको दिखा रहा हूँ। जिस मेरे दोस्त को शौक है इस चीज़ का ना मुझे कॉल करे, रब्ता करे, इंशाल्लाह आपको इंतहाई मुनासिब रेट में इंशाल्लाह ये जानवर आपको मिल जाएंगे। बाकी मेरे भाई से उम्र पूछते हैं और इनकी एज वगैरह और मुँह से क्या है और इनका डिमांड क्या कर रहा है, पूरी तफसील इंशाल्लाह आपको वीडियो में मिलेगी। आपने मंडी की वीडियो पूरी देखनी होगी, क्योंकि आने से पहले आपको पता होना चाहिए हम डेरा गाजी खां की मंडी में जो जा जो रहे हैं इनके क्या रेट होंगे। बाकी इंशाल्लाह पूरी डिटेल इंशाल्लाह आपको मिलेगी। अस्सलाम वालेकुम भैयान। भैया आप इनकी उम्र बताएं, उम्र क्या है इनकी जानवरों की? 7 और 7.5 महीने की ये भाई उम्र बता रहे, 7-7.5 महीने इनकी एज है। और ये दोनों भाई है ना? दोनों भाई हैं। अच्छा ये और क्या डिमांड करें इनकी? 5,000 फैन कितने के देंगे? 55,000 के। 55,000 का मतलब एक ही बता रहे हैं मेरे भाई। अगर ऐसी चीज़ चाहिए रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको मुनासिब रेट में इंशाल्लाह आपको मिलेंगे। आप ये मेरे भाई आप चीज़ की चेक करें, माशाल्लाह पाकिस्तान की सबसे नंबर 1 चीज़ आपको दिखा रहा हूँ, जो टॉप क्लास की चीज़ है, सबसे पहले नंबर के वाली क्वालिटी का आपको मुंदरा आपको दिखा रहा हूँ। ये लोग बहुत ही कम दिखाते हैं, जो कि अगर दिखाते भी होंगे आपको डबल कीमत आपको बताते होंगे। आपको अच्छी नस्ल का शौक करवाता हूँ मेरे भाई। वीडियो पूरी देखना है, वीडियो को छोड़ना नहीं है, लाइक शेयर लाजमी करना मेरी वीडियो को। इंशाल्लाह और भी ऐसी दिलचस्पी से आपको वीडियो दिखाता रहूँ मेरे भाई। बाकी इनके भाई से उम्र भी पूछते हैं, ये मंडी कहाँ की है, यहाँ मंडी महंगी है लगती है, सस्ती मंडी है, जो भी सूरत होगी ना वो वीडियो में आपको खुद पता चल जाएगा। बाकी भाई से उम्र पूछते हैं और रेट इसका कंफर्म करते हैं। भाई क्या उम्र इनकी बता रहे हैं? 2 महीने इनकी उम्र बता रहे हैं। और ये मंडी कहाँ की है? डेरा गाजी कहाँ की? दिन कौन सा है? बुध का दिन है मेरे भाई। ये डेरा गाजी खां की मंडी बुध और हफ्ते वाले दिन मंडी एक जगह पे लगती है। क्या डिमांड कर रहे हैं भाई मैं इसका? 28,000 फ्रेंड कितने का देंगे? 22,000 का। और मंडी दूसरों से महंगी सस्ती है? ये सस्ती जा रही है। दूसरों से कितना सस्ती है? 4-5 दूसरी मंडी से भाई कहता 4-2-5,000, ये मंडी सस्ती है। 22,000 इनकी डिमांड कर लेना है तो आपको खुद आना पड़ेगा, कार्गो नहीं करूँगा मेरे भाई। बाकी ये भी जानवर माशाल्लाह आप चेक करें, आपको ये भी माशाल्लाह जानवर दिखा रहे हैं, ये लाखे में माशाल्लाह ये जानवर आ रहा है। आप इनकी भी पहचान करना मेरे भाई। हर जानवर इंशाल्लाह कोशिश करता हूँ खूबसूरत के खूबसूरत दिखाता हूँ। ये भी जानवर आपके सामने खड़े हैं और इस भाई के और इसके कीमत पूछते हैं इनकी क्या डिमांड करते हैं। भाई ये जो 4-5 जानवर खड़े हैं इनकी क्या डिमांड करें यार? फाइनल बताओ यार, देने वाली बात का मजाक ना करें, सीरियस बताए। ये मेरे भाई नस्ल की आप खुद पहचान, बात छोटी बड़ी की नहीं होती भाईजान, बात तक नस्ल की होते हैं। नस्लें लेनी है तो डेरा गाजी खां की मंडी का विजिट करें भाई। फैन डिमांड करें, फैन कितने का दे?
35,000 का कमी पेशी नहीं होगी इसमें। 35,000 बता रहे क्योंकि इनके कस्टमर लग रहे हैं ना, गाहक लग रहे हैं, इसलिए थोड़ी ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं। एक इंशाल्लाह मुनासिब रेट में आपको मिल जाएंगे। बाकी ये भी जानवर माशाल्लाह आप चेक करें, ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत अलहमदुलिल्लाह। आपको बच्चे दिखा रहे हैं, काफ़ी दोस्त कहते हैं ना यार यूसुफ हमें एक एक दो करके दिखाएं, हमें आप एक एक दो लेने हैं, एक एक दो करके दिखा। अगर यही मुंद्रा मेरे भी जो ये सामने आपको दिखा रहा हूँ ना, यही मुंद्रा अगर कुर्बानी पे अगर सेल करें ना 1.5 लाख रुपए का मुंद्रा है। अगर आप लें या ना ले, लेकिन वैसे यहाँ पे भी और 1.5 लाख रुपए का आपको मुंद्रा मिलेगा। आपके शहर में तो आपको पता महंगा होगा क्योंकि यहाँ जहाँ की नस्ल जो वहाँ तो रेट मुनासिब होते हैं। भाई क्या डिमांड करें इनकी? 50,000। फाइनल कितने का देंगे? फाइनल बताएं यार। 45,000 बता रहे हैं मेरे भी। ये कमी पेश मेरे भी आपको 30 का ये मुंद्रा मिल जाएगा। रेट आपके सामने मेरे भी जो सूरत हाल है डेरा गाजी खां की मंडी के। बाकी ये भी आप जानवर अकेला जानवर है माशाल्लाह। आप ये देखें माशाल्लाह, हर जानवर के अपनी खूबसूरती भी, हर जानवर का अपना रेट होगा। ये डेरा गाजी खां की मंडी के जो है ना रेट है, ओरिजिनल रेट है। इन क्या डिमांड कर रहे हो? 28,000। फाइनल कितने का देंगे? 25 का। उम्र क्या इनकी? दूसरे मंडियों से ये महंगी है सस्ती है? ये सस्ती मंडी है। ये कब लगती है मंडी? बुध वाले दिन लगती है और हफ्ते वाले दिन। एक जगह पे लगती है। दूसरे मंडी से कितना सस्ती है? ये काफी सस्ती है मेरे भाई। 5,000 6,000 जानवर का सस्ता। 5 तो 6,000 जानवर आपके सामने भाई खुद बता रहे हैं। उनकी चीज़ें उनके मुताबिक मेरे भी मैं आपको बताता हूँ। मेरी तो हाई मैं पूरी मंडी का मालिक बन जाऊँ, एक ही रह जाए अपना अपने थ्रू बता रहा हूँ। ऐसा नहीं होता मेरे भाई। बाकी चीज़ें मेरे भी आप चेक करनी होगी। ये भी मैं आपको जानवर आपको दिखा रहा हूँ। ये भी 3 जानवर देखे माशाल्लाह। इस भाई के पास 3 जानवर खड़े हैं। इसकी भी डिमांड पूछते हैं, इनके क्या डिमांड करते हैं, इनकी उम्र भी पूछते हैं। आप इनकी नस्ल की पहचान भी मेरे भाई खुद करनी होगी। भाई क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? फाइन कितने का देंगे? 50,000 के। उम्र क्या है इनकी? 4 महीने। और क्योंकि ये आदमी लेने वाले बैठे हुए हैं ना मेरे भाई, उनकी वजह से ना थोड़ा रेट ज़्यादा कर रहे हैं मेरे भाई। लेकिन वैसे कम पैसे जानवर आपको ओरिजिनल रेट इनका कॉल पे बता दूंगा इनका क्या डिमांड है, क्योंकि लेने वाले बैठे हुए ना, उनकी वजह से मैं तो रेट शो नहीं करता वीडियो में। ये जानवर माशाल्लाह मैं आपको 3 जानवर आपको दिखा रहा हूँ। पाकिस्तान के सबसे नंबर 1 क्वालिटी के आपको मुंद्रे आपको दिखा रहा हूँ। आप इनके नकोड़े, आप इनके मेरे भी आप फेस मेरे भी आप चेक करना होगा। ये चीज़ है मेरे भी डब्बल हड्डी वाले माशाल्लाह। नस्ल की पहचान हमने करवानी है। अगर आपको नस्ल के बारे में नहीं है मालूम, पता नहीं है, वो हमने आपको बताना है कौन सा मुंद्रा आपके लिए बेहतर है, कौन सा इसमें डब्बल हड्डी वाला मुंद्रा खड़ा हुआ है। बाकी इनकी भी भाई से उम्र पूछते हैं, डिमांड पूछते हैं क्या डिमांड करता है। भाई इनकी उम्र बताएं, क्या उम्र है? 5 महीने। क्या डिमांड कर रहे हैं इनकी? फाइनल कितने के देंगे? 30,000 के हिसाब से। ये दूसरे मंडी से महंगी है सस्ती है? तकरीबन कितना सस्ती है? 5,000 सस्ती है। ये देख रहे हैं मेरे भाई आपके सामने, भाई कहता है दूसरे मंडी तो 5 से 6,000 मंडी सस्ते। 30,000 के हिसाब से ये जानवर आपको मिल जाएंगे। बाकी जितना जल्दी होगी रब्ता करें, इंशाल्लाह आपको मुनासिब इंशाल्लाह मिलेगा। क्योंकि मेरे भाई मैं आपको बताता हूँ, हमें ना थोड़ा जानवर सस्ता मिल जाता है, क्योंकि हम जानवर ज़्यादा सेल करवाते हैं ना, उसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह जानवर हमें थोड़ा कम रेट में आपको हमें मिल जाता है। 200 रुपये जो इनाम लेंगे ना इंशाल्लाह मेरे भी हम आपको फ़ायदा भी देंगे इंशाल्लाह। बाकी रब्ता करें। मंडी के ओरिजिनल रेट मैंने आपको बता दिया है। ये डेरा गाजी खां की मंडी के ओरिजिनल रेट है। ये अगर ऐसे जानवर लेने दिए आपको मिल जाएंगे 13,000 12,000 के ऐसे जानवर आपको मिल जाएंगे। और वो जानवर लेना कम से कम ये वाला आपको 25,000 तक ऐसा जानवर आपको मिलेगा। इंशाल्लाह रब्ता करें, मुनासिब ख़रीदारी करें, इंशाल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा इंशाल्लाह आपको मिलेगा। ये भी अगर ऐसे जानवर लेने ये 12,000 13,000 10,000 15,000 के ऐसे जानवर आपको बेशुमार ही जानवर आपको यहाँ से मिलेंगे मेरे भाई। लोग आपको 25 का 30 का आपको लेके देते हैं, ऐसा मेरे भाई हरगिज़ नहीं होता। ऐसा 25-30 का कोई इसका नहीं है, ये इनका रेट नहीं है। कम से कम 10-12,000 के ये जानवर हैं। बाकी ठीक है मेरे भाई, उम्मीद है मैंने आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई होगी। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो, आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। मुंद्रा गोट फार्म का मेरा फेसबुक पेज भी आपने बिस्मिल्लाह गोट फार्म आपने चैनल मेरा फेसबुक पेज भी आपने फॉलो नहीं किया हुआ, वो भी फॉलो करें ताकि आपको और भी ऐसी दिलचस्पी से आपको वीडियो दिखाते रहें। ठीक है मेरे भाई, आप हमें देखिए इजाज़त। नेक्स्ट वीडियो में हम अपने भाइयों को दोस्तों की वीडियो में मिलेंगे।